Want to get a passive income? Get a good passive income by trading in gold for 1 to 2 hours daily. Comment to learn more. क्या आप रोज कुछ एक्स्ट्रा कमाई करना चाहते हैं? दिन में 1 से 2 घंटे गोल्ड ट्रेडिंग करके अच्छी कमाई प्राप्त करें। अधिक जानने के लिए कमेंट करें। Want to get a passive income? Get a good passive income by trading in gold for 1 to 2 hours daily. Comment to learn more. क्या आप रोज कुछ एक्स्ट्रा कमाई करना चाहते हैं? दिन में 1 से 2 घंटे गोल्ड ट्रेडिंग करके अच्छी कमाई प्राप्त करें। अधिक जानने के लिए कमेंट करें।